हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल द आरजे व्लॉग्स पे। और मेरे सभी भाई और बहन सब ठीक होंगे और आपकी दुआ से आपका भाई राधे भी ठीक है। और आपका भाई राधे दोस्तों आज पहुंच चुका है एक ऐसी लोकेशन पे, हाजिर है आपके सामने एक ऐसी वीडियो लेके कि यार इसकी कहानी सुन के मैं खुद दंग रह गया था। ये लोकेशन है दोस्तों एक तालाब की, एक पॉन्ड, हॉन्टेड पॉन्ड। यहाँ क्या हुआ था, कैसे हुआ था, सब बताएगा आपका भाई आगे चल के। लोकेशन जस्ट मेरे पीछे है और पीछे की दूरी पे ही कुछ मकान वगैरह भी बने हुए हैं, तो शायद आपको रोशनी भी दिखाई दे रही होगी। और थोड़ी सी दोस्तों आपको प्रॉब्लम होगी क्योंकि पास में ही जो गांव है, शायद हो सके वहाँ पे कोई शादी हो, कोई फंक्शन हो, तो यार वहाँ पे डीजे की आवाज़ आ रही है, तो थोड़ा सा भाई को कोऑपरेट करना। हुआ क्या था दोस्तों, यहाँ पे एक तालाब है जो रोड के पास में बना हुआ है, कच्ची रोड है पास में। यहाँ पे स्कूल से निकल के दो बच्चे दिन में नहाने के लिए आए थे और उनको पता नहीं था कि यार पानी कितना गहरा है और कितना गहरा है और अपने साथ कुछ भी हो सकता है। लेकिन वो जहाँ नहाने उतरे थे वहाँ पे पानी की गहराई कम थी और वो धीरे धीरे आगे बढ़ते गए। अचानक से खड्डा खुदा हुआ था, उस खड्डे में वो चले गए। चिल्लाने की कोशिश भी करी दोस्तों, लेकिन आसपास में कोई नहीं थे तो उनकी आवाज़ नहीं सुन पाए और वो लोग वहीं पे डूब के मर गए। तब से कहा जाता है दोस्तों कि यार रात होते ही उन बच्चों की रोने की, चीखने की आवाज़ें इस तालाब के पास में से आती है। और वो जो जगह थी दोस्तों, मैं हूँ तालाब के इस कोने में और वो जहाँ डूब के उनकी मौत हुई थी वो हिस्सा है आगे की तरफ। तो वहाँ चलने से पहले आपको लोकेशन दिखाता चलूँ मैं यहाँ से। दोस्तों कुछ हड्डियाँ वगैरह भी पड़ी है यार, भाई यहाँ तो पूरा ढेर लगा हुआ है। कैप्चर करके दिखा ना, लाइट थोड़ा तेज कर लेना दोस्तों। ये शायद किसी जानवर की हड्डियाँ है, शायद सींग वगैरह है दोस्तों। चारों तरफ हड्डियाँ वगैरह बिखरी हुई है यार। दोस्तों ये चीज़ें देख के यार सच बता रहा हूँ, एक डर का जो माहौल है ना वो दोगुना हो चुका है। ये तो चारों तरफ ही हो रखा है यार। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि यार चारों तरफ हड्डियाँ गिरी हुई है। कि कहाँ से आई, किसने गिराई, कैसे यहाँ पड़ी है, कुछ समझ में नहीं है दोस्तों। ये देखो, जैसा मैंने आपको कहा था भाई, एक बार व्यू लेके दिखाना। यहाँ पे आप ज़मीन देख रहे हो कितनी ऊपर है, और थोड़ा सा अगर अपन आगे आके देखें तो यहाँ पे देख रहे हो आप खड्डा। भाई थोड़ा पास में आके दिखा दे। अभी दोस्तों पानी थोड़ा पीछे की तरफ गया हुआ है, इधर भी खड्डे। ऐसे खड्डे दोस्तों इस तालाब में बहुत सारे बने हुए हैं जो जेसीबी की मदद से खोदे गए थे। जब बारिश होती है, बारिश के मौसम में, तो पानी पूरा इस कच्ची रोड तक पहुँच जाता है। और वो बच्चे शायद आगे जो जहाँ उनकी मौत हुई थी वो जगह भी ऐसी थी, तो ऐसे पानी में वो नहाने उतरे तो शायद हो सके पानी उनके घुटनों तक, 2-2.5 फीट तक था। लेकिन अचानक से ऐसे ही किसी खड्डे में उनका पाँव फिसला होगा और वो डूब के मर गए। तो यार जो यहाँ की कहानी है वो तो दोस्तों रियल है, जैसा गांव वालों ने बताया था एग्जैक्ट वैसे ही यहाँ पे खड्डे बने हुए हैं। तो ज़्यादा टाइम ख़राब नहीं करूँगा मैं आपका और बढ़ते हैं आगे की तरफ। कैमरे में कैप्चर है तो ध्यान रखना भाई। हाँ भाई। ये है दोस्तों
वो तालाब। तो एक बार लाइट तेज करके दिखा दे सामने, लाइट बढ़ा लो। दोस्तों आपको दिख रहा होगा कि यार पानी की गहराई का आप अंदाज़ा लगा सकते हो। यहाँ भी आप देख सकते हो कि यहाँ पे कितनी ऊंचाई है और अचानक से पानी कितना गहरा है। अगर यहाँ से कोई आदमी नहाने के लिए पानी में उतर रहा है तो सोचो वो यहाँ अगर पानी भरा हुआ है तो उसको आइडिया नहीं आगे जाके कितनी खाई है। वैसे ही जैसे जैसे अंदर जाएंगे नीचे और गहरा है। तो ये वो तालाब है दोस्तों। और आज रात को आपका भाई इसीलिए पहुँचा है कि यार जो चीखें यहाँ पे सुनाई देती है, जो 2 बच्चों की मौत हुई थी, उनकी आत्मा रात होते ही इस तालाब के सामने खड़ी होके आवाज़ें लगाती है। और बहुत सारे लोग कह रहे थे कि यार हमने हमारी आंखों से भी उन बच्चों को देखा है जो खड़े होके बचाओ बचाओ जैसे रिएक्ट करते हैं। पूरा भी लेना भाई। दोस्तों अभी भी पानी पूरा भरा हुआ है इस तालाब में। और दोस्तों को देखेंगे यहाँ पे ऑब्जेक्ट उन बच्चों की जिनसे मौत हुई थी। जानते हैं अभी दोस्तों पानी कम है, बारिश का मौसम निकल चुका है। आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि यार पानी की क्या स्पीड होती है, ज़मीन में कितने खड्डे बने हुए हैं। ये मेरे पीछे जो आप जगह देख रहे हो, यहाँ पे ही डूब के उन बच्चों की मौत हुई थी। आगे चलने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यार अपनी इस दुनिया के अलावा भी एक ऐसी दुनिया है और वो दुनिया है भूत योनि। मान लो अगर किसी की अकाल मृत्यु हुई है, किसी की उम्र है भगवान ने लिख रखी है 60 वर्ष, और रोड एक्सीडेंट में या किसी भी दुर्घटना में या किसी भी स्थिति में उस बंदे की मौत हो जाती है 30 की उम्र में, जबकि उसकी मौत लिखी हुई थी 60 वर्ष में। वो मौत होती है दोस्तों अकाल मौत। उस मौत को गिना जाता है अकाल मौत में कि आदमी की आयु से पहले अगर उसकी मौत हो जाती है वो होती है अकाल मौत। उसके बाद उसके जो बचे 30 वर्ष है वो जाते हैं भूत योनि में। तब तक उस आदमी की आत्मा को मुक्ति नहीं मिलती, क्योंकि उसकी उम्र थी 60 वर्ष और 60 से पहले ही वो मर चुका था। तो वो होती है दोस्तों अकाल मृत्यु। और उसके बाद वो चला जाता है भूत योनि में। और वो एक ऐसी दुनिया है दोस्तों अपनी इस दुनिया के अलावा कि यार अगर उसके दरवाजे किसी की लाइफ में खुल जाए ना तो उसका परिणाम बहुत नकारात्मक होता है। तो यार इतनी बड़ी रिस्क लेके इन बच्चों की जो मौत हुई थी वो एक अकाल मौत थी। तो यार रिस्क लिए जो भी होगा देखा जाएगा। आज तक किसी ने हिम्मत नहीं करी रात को यहाँ आने की। रास्ते से गुजरते हुए लोगों को वो बच्चों की आत्मा नजर आई थी, लेकिन आपका भाई रिस्क लेके पहुंचा है सिर्फ आपको दिखाने के लिए। तो यार भाई की इस मेहनत को देख के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा डिस्प्ले में, तो यार जाके भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो। तो देखते हैं आगे बढ़ के। यहाँ पे भी कुछ हड्डियाँ वगैरह गिरी भाई, पास में करने। ये वो जगह है दोस्तों, इसी जगह कहा जाता है दोस्तों कि उन आवाज आई थी भाई पानी। हाँ भाई तरफ करना कैमरा तेरे एक तरफ। इधर करना, इसी तरफ से है ना।
कौन है दोस्तों? यही वो जगह थी, पीछे की तरफ से जहाँ मैंने दिखाया, और एग्जैक्ट पॉइंट वहाँ ये था, यहाँ से उनकी लाशें निकाली गई थी। जब लोगों को पता पड़ा, यहाँ से लाशों को कैमरा कर इधर क्या हो रहा है यार? दोस्तों शायद कैमरे में रिकॉर्ड हो रहा है, चारों तरफ करके दिखा दे एक बार, है तो नहीं यार? आ गया भाई, आ गया। क्या हो रहा है यार दोस्तों, को समझ में नहीं आ रहा भाई। वो जा रही है भाई दोस्तों कुछ तो है इस तरफ, उधर का भाई, उस तरफ उसी पानी में से आवाज आई थी ना। हाँ भाई इधर कोई गया निकल के दोस्तों, यहाँ पाँव के निशान हो रखे पानी में, यहाँ वहाँ और वहाँ, तीन जगह दोस्त कराए पानी को। है क्या दोस्तों? अभी तो कोई चीज़ रिकॉर्ड तो नहीं है, लेकिन इस जगह कुत्ते भी भौंक रहे हैं, कुत्ते की आवाज़ आ रही होगी दोस्तों। आगे रखते दोस्तों, इस जगह एग्जैक्ट इस चीज़ को क्लियर करे बगैर आपका भाई यहाँ से जाने वाला नहीं है। जो भी यार दोस्तों, वाकई ये तालाब हॉन्टेड तो है। अचानक से पानी में से आवाज़ें आ रही थी, और यहाँ की बात करें, हम दो के अलावा यहाँ तीसरा कोई बंदा है नहीं। कुत्ते भौंक रहे भाई पर कहा जाता है दोस्तों कि शायद आप लोग भी जानते होंगे, नेगेटिव एनर्जी को देख के ही कुत्ते भौंका करते हैं। और ये जो नेगेटिव एनर्जियाँ होती है, ये कुत्तों को बहुत जल्दी दिखाई देती है, और ये उन चीज़ों को देख के भौंका करते हैं। ये मैंने भी पढ़ा है, और मेरे भाई लोग हैं वो भी जानते होंगे। यार इस तरफ से कंटिन्यू कुत्ते की वॉइस आ रही है, आप नोट कर सकते हो दोस्तों। यार एक बार उसी जगह चल के देखने की कोशिश करते हैं वापस से हिम्मत करके, क्योंकि दोस्तों मैं तालाब के उस कोने से एंटर हुआ था, तब से लेके यहाँ तक कोई एक्टिविटी नहीं थी। लेकिन जैसे इस लोकेशन की तरफ बढ़ने लगा तो यार पानी में भी एक्टिविटी हो रही थी। पानी की गहराई का अंदाज़ा लगा सकते हो दोस्तों। यार ये तालाब कोई कम गहरा नहीं है। एक बार वापस उसी जगह चल के देखते हैं, तो वही वेट करते हैं दोस्तों। इससे भौंकने की आवाज़ें तो आ रही है यार, वहाँ पे देता है एक बार पानी। पीछे आवाज़ इधर को रो रहा है भाई, दिखाई दिया कैमरे में दोस्तों? वहाँ पे कुछ चीज़ है यार। हाँ भाई दिखा हाँ भाई थोड़ी है हाँ भाई दोस्तों। ये क्या चीज़ है यार दोस्तों? क्लियर भाई, भाई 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 इस तरह का देखना एक बार, जूम करके देख। दोस्तों ये क्या चीज़ है यार? ओह भाई, आगे चलने की कोशिश करें। उस तरफ से रोने की आवाज़ आ रही है। किधर किधर?
कौन है वहाँ? वो तेरी दोस्तों क्लियर यार, आप देख पा रहे हो 2 बच्चे। हे भगवान, हे मेरे बजरंग बली। ओए एक बार आगे बढ़ने। कौन हो आप? ओ भाई तो शायद हाथों को यूं कर रहा है, बचाओ बचाओ, जैसे कोई पानी में डूबता है तब करते हैं। देखो, मैं आपके लिए यहाँ कुछ अच्छा करने आया हूँ। क्या मैं आपकी कोई मदद कर सकता हूँ? दोस्तों लेकिन यार आप सोच रहे होंगे भाई डर गया, लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हो रही यार आगे जाने की। और यार कोई भी सहम जाएगा इस चीज़ को देख के। यार बच्चे आप देख सकते हो यार, भगवान का रूप होते हैं। अब सिचुएशन ऐसी है कि मैं कुछ नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी मैं जय श्री राम का नाम लेके एक बार आगे बढ़ने की कोशिश करता हूँ और उनसे बात करने की कोशिश करता हूँ। राम से भाई कुत्ते फिर से भौंक रहे। देखो, आप कौन हो? आपकी मौत कैसे हुई मुझे पता है। मैं यहाँ आपकी मदद करने आया हूँ, आपको नुकसान पहुँचाने नहीं आया हूँ। मैं आपको नुकसान पहुँचाने नहीं आया हूँ यहाँ पे। राम से भाई पीछे कर पीछे कर। दोस्तों यार, आप कुछ भी कहो, मैं आगे नहीं बढ़ सकता इन बच्चों के सामने। आपको हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है मेरी, आप कुछ भी कहो, जो कमेंट करना है करना। यार इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कर सकता। माफ़ी चाहता हूँ आपसे, जो भी था आपके सामने था, माफ़ करना भाइयों। आज के लिए बस इतना ही। मैं यहाँ क्यों नहीं रुका, उसके पीछे का रीज़न मैं आप लोगों से शेयर नहीं करना चाहता यार दोस्तों। आपको जो लगे वो ठीक है, लेकिन इन बच्चों को देख के मेरे पे क्या गुजर रही है वो मैं जानता हूँ कि यार अब मैं आपके सामने एक्सप्लेन नहीं कर सकता उस चीज़ को कि यार मैं आगे क्यों नहीं बढ़ा, क्यों नहीं गया, यहाँ पे पूरी वीडियो क्यों नहीं शूट कर पाया। इसका रीज़न मैं आप लोगों से शेयर नहीं कर सकता। सभी भाइयों को इस चीज़ के लिए हाथ जोड़ के मेरी माफ़ी है आपके भाई राधे की। और वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कर देना। बाकी आपके भाई को ऐसे ही सपोर्ट करते रहो। सभी भाइयों को गुड नाइट, शुभ रात्रि और जय श्री राम। आ जाओ भाई। जी भैया, यहाँ पे क्यों नहीं रुका वो रीज़न मैं आपको कह रहा था कि नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊँगा। तो क्या हुआ था ऐसा कि मुझे यहाँ से निकलना पड़ा। आ जाओ भाई, आ जाओ फटाफट फास्ट। दिमाग खराब करके रख दिया जो भी थी वो चीज़ें, वो आत्मा। माफ़ करना मेरे को। बंद कर भाई, बंद कर।